अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग ठीक उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। फिर से यार 1.5-2 हफ्ते की छुट्टी आ गई थी बीच में, तो मैंने आपको बताया था यहाँ पर काम करवा रहा था। अभी भी देखें काम तो हमारा मुकम्मल हो गया, लेकिन सफाई वगैरह अभी भी नहीं करवाई है। तो थोड़ा बहुत एक दो ना वेल्डर का काम रहता है, उसने टूच लगाने हैं, उसके बाद जो है ना मैं यहाँ की सफाई करवाऊँगा। इसी वजह से वीडियो नहीं आ रही था। बकरियों का हमारा वंडा ख़त्म होने वाला है, तो ये राशन मैंने मंगवा लिए, फिर इनको ना हमने बनाना भी है। देखें बस ना यहाँ से वेल्डिंग रह गई है थोड़ी सी इसके साथ, उसके बाद ये फाइनल है। बेचारे हमारी बकरियाँ इतनी तंग आ गई हैं ना, क्योंकि बेचारी बंधी हुई हैं, इतने दिन हो गए हैं। देखे बकरे को इस तरह बांध के बाहर खिलाना पड़ता है, नहीं तो ये जो बकरियाँ ना फिर इसको तंग करती हैं, बल्कि ये बकरियों को तंग करता है। और बकरियाँ जो है हमारी वो अंदर बैठती हैं, और देखें यहाँ पर ये ना सारा यूरिन यहीं पर करती है ना, तो देखें कितना गंद मच गया, क्योंकि पूरा दिन हो अंदर, पूरी रात अंदर, तकरीबन 8-10 दिन से ऐसे ही हो रहा है कुछ है ना। काफ़ी मुश्किल हो रही है हमें। अब मैंने बुलाया था वेल्डर को, अभी कॉल किया, मैंने कहा यार आके इसको टूच लगा कर जाओ, तो कह तो रहा है कि अभी आता है थोड़ी देर तक, तो देखते हैं फिर क्या करेगा। जो मैं व्लॉग बना रहा हूँ ना वो बहुत ही स्पेशल है, क्योंकि इसमें जो है ना हमने अपने चैनल का जो नाम है वो चेंज कर दी है। पहले मेरे चैनल का नाम था GB बर्ड्स, क्योंकि मैंने जो चैनल शुरू किया था वो परिंदों के हवाले से शुरू किया था। मेरे पास सिर्फ तोते थे, तो आपने देखा कि बीच में जो मैंने तोते ख़त्म कर दिए हैं। ख़त्म नहीं, थोड़े बहुत हैं 1-2 पेयर्स, क्योंकि शौक़ तो जाता नहीं है ना, तो लेकिन जितने पहले थे उस हिसाब से नहीं है। अब बकरी हैं मेरे पास, मुर्गी हैं, बतखें हैं, तो इस तरह के जानवर भी हमारे ज़ू में आ गए हैं। और मैं अभी आपको कैटल फार्म भी अपना दिखाता हूँ। तो मैंने कहा यार ये ना नाम ज़रा सूट नहीं करता हमारी व्लॉगिंग के अतबार से, तो अब इसका नाम जो है ना वो चेंज किया जाए। हमने अपने चैनल का नाम है ना हमारी इन बकरियों के हवाले से, हमारी बतखों के हवाले से, मुर्गियों के हवाले से रखा है। मेरे चैनल का नाम है शकूरी का डेरा, ठीक है ना जी। हमारे चैनल का नाम है शकूरी का डेरा। अब आपके जो सामने है ना वो यही आ रहा होगा, तो आप लोगों ने परेशान नहीं होना, ये नाम मैंने चेंज किया। और जो दूसरे हैं आपके फ्रेंड्स वगैरह, जो फैमिली मेम्बर्स हैं, उनको भी बताना है कि जो नाम है वो चेंज हो चुका है, और अब इसको फॉलो कर लें, क्योंकि अब इसके ऊपर जो है वो हर किस्म के एनिमल्स की जो है वो वीडियो आया करेगी। कबूतरी खाना खाने आई थी, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये इसके 2 अंडे पड़े हैं, कुछ ही दिनों में इंशाल्लाह जो है ना इनमें से बच्चे बाहर आ जाएंगे इन्हीं तरह। कबूतर मुझे पसंद है, लेकिन इतने नहीं, बस थोड़ा बहुत ना शौक़ के लिए। इतने नहीं कि मेरे पास इकट्ठे हों, पिंजरे भरे पड़े हों कबूतरों के, तो मुझे इतना नहीं पसंद, उलझन होती है, स्मेल आती है। तो जितनी मर्ज़ी सफाई करवा लूँ ना, कबूतर अगर ज़्यादा है ना तो स्मेल नहीं जाने, तो इस वजह से ना मैं इनको दे आता हूँ। तो मुर्गियाँ देखें माशाल्लाह से आप क्वालिटी में कितनी अच्छी जा रही हैं, दोनों बहनें हैं। अक्सर दिखाता हूँ मैं आप लोगों को। अब इनका एक वाइट कलर का भाई भी है, वो पता नहीं कहाँ पे है इस टाइम। ये तीनों इकट्ठे रहते हैं, आप पता नहीं कहाँ पे गया होगा वो। देखें ये कीड़े खा रही है यहाँ से। तो ये टेढ़े बकरी के बच्चे देखें दिन ब दिन कितने बड़े होते जा रहे हैं माशाल्लाह से। ये देखें ये भाई है और वो वाली इसकी बहन है, बहुत अच्छी ग्रोथ कर रहे हैं ये इस टाइम। इनको इनकी माँ का दूध भी मिल रहा है, वंडा भी खा रहे हैं, और मूंगी का मिस्सा भी खा रहे हैं। तो 3 चीज़ें इनकी डाइट में, और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बेहतरीन ग्रोथ जा रही है इस टाइम इनकी। जी क्या है तुम्हारा, इसका मेल कहाँ पे गया, आज अकेली फिर रही है। वो रस्का में वो वहाँ पर सामने खड़ा हुआ, लेकिन उसके बाद जाएगी भाग के। ये को छेड़ के देखते हैं, फ़ौरन अलर्ट हो जाते हैं कैसे आ रहे हैं मेरे पास। ये देख ये भी आएगी, भागती है मेरे पास। आज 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 अभी आएगी। ये देख किस तरह ये आया, ये आया, ये आया, ये आया। पीछे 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 पीछे। देखो उनके छोटे बच्चे भी अब तो बड़े हो गए हैं और वो चालाक हो गए, लेकिन उन्हें पता लग गया हमने किस तरह अटैक करना है। ये देख बेचारा टेढ़ा भी इतना उदास है। एक तो हमने इसको बंद किया हुआ है, ऊपर से ना बांध के रखा हुआ है हमने। ये देखिए इसका तकरीबन 2 से 3 हफ्ते हो गए, मेरे ख्याल से 15 दिन ही मुकम्मल हो गए होंगे हमने इसको बांध कर रखा हुआ है इस तरह, क्योंकि ये तंग कर रहा था थोड़ा, तो इसको हमने बांध दिया था। ये देखें इस तरह ना बकरियों को तंग करता है। और ये हमारा लाडू मियाँ, ये देखें फिर से टकरे मारा। मैंने कहा था ना टकरे नहीं मारने, प्यार से रहा करो, आते ही फ़ौरन टकरों पे शुरू हो जाता है। ये पता नहीं किसने सिखा दिया इसे। बस ऊपर चढ़, शाबाश शाबाश। आज हमें अंडा देखने को मिला है। गर्मी है ना, तकरीबन मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह कोई 15 मुर्गियाँ, लेकिन जो है ना उनमें से अंडा इस गर्मी के अंदर कभी 2 दे देती हैं, कभी 3 दे देती हैं, इस तरह चल रहा है। लेकिन कभी ऐसा होता है कोई देती भी नहीं है। जो सर्दियों में ना मुर्गियाँ फिर लगातार अंडे देती हैं। ये जो मुर्गियाँ हैं ना ये इस साल की पट्टी हैं, ये इस साल तैयार हुई हैं। इंशाल्लाह ये इस सर्दियों में जो है ना हमारे पास अंडे देंगी। ये देखें
अब ये वाला हिस्सा देख रहे होंगे, ये देखें सारे ना इस तरह हमने पक्का करवाया हुआ ईंटें लगवा के, और ये वाला हिस्सा जो है ना कच्चा। अब इसकी वजह से ना हमें मसला होता है, बारिश आती है ना तो काफ़ी ना मसला होता है, हम यहाँ से फिसलते हैं, मट्टी जो है ना नीचे जा रही होती है सारी वहाँ पर। तो अब जो है ना इरादा ये किया है कि 1-2 दिन के अंदर ना मिस्त्री को बुलाया जाए और यहाँ पर भी ना इस तरह फर्श लगवा दिया जाए, ताकि जो है ना बारिश में हमें मसला ना हो और जो है ना सफाई में भी आसानी हो जाए। अब देखें यहाँ की सफाई करना, फ़िलहाल तो आप कहेंगे ये सफाई की हुई है भाई, फ़िलहाल यहाँ की सफाई नहीं हुई है, लेकिन जब करते हैं ना बड़ी आसानी से होती है, और यहाँ पे बड़ा मुश्किल हो जाती है हमें सफाई करना। ये था मेरा आज का व्लॉग। आज का जो व्लॉग है छोटा सा था, लेकिन मैंने इसमें जो सिर्फ यही बताना था, आज के व्लॉग का मेन मकसद यही था कि आप लोगों को बता दिया जाए कि भाई हमारा जो चैनल का नाम था पहले था GB बर्ड्स, और अब जो है उसको मैंने चेंज कर दिया है, अब उसको कर दिया है शकूरी का डेरा, ठीक है ना। अब इस नाम से आपने जो है ना इस चैनल को सब्सक्राइब करना है और इस नाम से पहचानना है, और अपने दोस्तों को भी बताना है कि जी अब इस चैनल को सब्सक्राइब किया जाए, ठीक है ना। और अब मुझे लाजमी कमेंट करके बताना है कि आपको अब जो नाम रखा है मैंने इस चैनल का कैसा लगा, ठीक है ना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक अपना ख्याल रखें, अल्लाह हाफिज़।